नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ दी, कहा ए अल्लाह उस आदमी के चेहरे को चमकता दमकता रखना। क्या दुआ है, और दी उस महबूब ने है कि जो जब दुआ करते थे तो आला हज़रत बरेलवी फरमाते कबूलियत नीचे आ जाया करती। हुजूर ने दुआ दी, कहा ए अल्लाह उस आदमी के चेहरे को चमकता दमकता रखना जो मेरी हदीसें याद करता है और फिर आगे बयान करता है। उसके चेहरे को चमकता दमकता रखना, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ दी।